जय गिरिजापति दीन दयाला सदा करत संतन प्रतिपाला। भाल चंद्रमा सोहत नीके कानन कुंडल नाग फनीके। अंग गौर शिर गंग बहाए मुंड माल तन क्षार लगाए। वस्त्र खाल बाघंबर सोहे छवि को देख नाग मन मोहे। मैना मातु के हवे दुलारी बाम अंग सोहत छवि न्यारी। कर त्रिशूल सोहत छवि भारी करत सदा शत्रुन छयकारी। नंदी गणेश सोहित हके से सागर मध्य कमल हैं जैसे। कार्तिक श्याम और गणराऊ या छवि को कही जात न काऊ। देवन जब